अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, रमज़ान फूड स्ट्रीट फेस्टिवल शुरू होने जा रहा है रावलपिंडी में, जो कि यकम रमज़ान से 30 रमज़ान तक होगा, जो कि लोकेटेड है चांदनी चौक फ्लाई ओवर के नीचे। बहुत ही प्यारे इन्वायरमेंट में, बहुत ही अच्छे माहौल में आपको मिलेंगे अकबर जी के सिरी पाए, असली लाहौरी नाश्ता। इसके साथ आपको निहारी के मज़े, शकील लाहौरी चने के चने। और बैठने की बात करें तो बहुत ही प्यारा और शानदार माहौल और अच्छे इन्वायरमेंट में बनाया है। यहाँ पे पीएचए की कारकर्दगी को सराहना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने बहुत ही प्यारा फूड स्ट्रीट बनाया है, जो कि पहले करतारपुरा में थी, लेकिन अब आपको एक अच्छे माहौल में बैठ के सैरी करने का मज़ा आएगा। तो जी दोस्तों, सोचना फिर कैसा, पहुँचे चांदनी चौक फ्लाईओवर के नीचे। आज पहला रमज़ान की पहली सैरी होगी, तो जो कि ये फेस्टिवल 30 रमज़ान तक जारी रहेगा। यहाँ पे आपको आज सैरी करके मज़ा आने वाला है, और रात को आज पहली सैरी की खुशी में आज इफ्तिताह भी होना है जहाँ पे, और रंगा रंग इफ्तिताह होने जा रहा है। जो इफ्तिताह भी इंजॉय करें और साथ सैरी भी।